अरे इसको फिर से खांसी हो गई? दरअसल कल स्कूल में कोल्ड ड्रिंक पी ली, उसके बाद से खांस रहा है। जी नहीं, ये एक कॉमन मेडिकल मिथ है। मॉडर्न मेडिसिन के हिसाब से ये वैज्ञानिक तथ्यों से प्रमाणित नहीं है। ऐसी पुराने समय से चलती आ रही कही सुनी धारणाओं से निकलना जरूरी है। अगर आप बीमार पड़ने के सही कारणों को ही नहीं जानेंगे तो उससे बच कैसे पाएंगे, बताइए। कोल्ड ड्रिंक पीना तो अच्छी बात नहीं है, लेकिन खांसी इस वजह से नहीं होती।